अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि हमें जल्द से जल्द ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर्स मिले अरे वो तो लेकिन सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन कहाँ है ओह सॉरी गलती से मिस्टेक हो गई ये रहा दोस्तों हमारे यूट्यूब पेज पे बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे हर वीडियोस की सूचना मिल सके اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں آپ کا ہوسٹ عارف جمشید خان افریدی اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر امید کرتا ہوں فرینڈ آپ سب ٹھیک ٹھاک اور خیر خیریت سے ہوں گے ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے تو جیسے کہ آج بھی ہم ایک اور فلکس ڈیزائن کریں گے جو کہ میں نے ایک فلکس ڈیزائن کیا ہوا ہے اس طرح ہم آج ڈیزائن کریں گے ٹھیک ہے تو فی الحال میرے پاس کولر ڈرا اوپن ہے ٹھیک ہے یہاں سے میں اس کا ڈیفالٹ ہی سیز دے لیتا ہوں یہاں سے ٹھیک ہے نہ دیا اور اس کو میں نے یہاں پہ رکھ دیا ٹھیک ہے اس کے بعد یہاں سے میں کنٹرول سی کنٹرول وی کر لیتا ہوں اور اس کو پکڑ کے تقریباً اتنا سیز میں دے دیتا ہوں ٹھیک ہے اس کو ہم جو ہے نا کلر اس کو وائٹ دیں گے جو کہ وائٹ میں کلر دے دیتا ہوں اور اس کو میں F11 کر لیتا ہوں ٹھیک ہے F11 کرنے کے بعد اس کو میں ریڈ کر لیتا ہوں اور اس کو میں گرین کر لیتا ہوں ٹھیک ہے اس کو میں آن کر کے اس کو میں زیرو کر لیتا ہوں اور اس کو کچھ اس طرح رکھ لیتا ہوں اور اوکے کر لیتا ہوں ٹھیک ہے تھوڑا سا اور کر لیتا ہوں دیکھیے ابھی بھی ٹھیک نہیں ہے تقریباً اتنا ٹھیک رہے کچھ اس طرح اس کی آؤٹ لائن میں ختم کر لیتا ہوں اس پہ رائٹ کلک کر کے اس کے آؤٹ لائن ختم کر دیا آؤٹ لائن ختم کرنے کے بعد یہاں سے پہ میں ایک اور اس طرح شیپ ڈرا کر لیتا ہوں ٹھیک ہے تقریباً اتنا اور اس پہ میں ڈبل کلک کر لیتا ہوں اور اس کو کچھ اس طرح کر لیتا ہوں اور اس کو کچھ اس طرح تقریباً اتنا اور اس کے بعد اس پہ میں F11 دبا لیتا ہوں اور سیم ٹو سیم اس طرح سے ہی کلر دے دیتا ہوں میں اس کو بھی اور اس کو بھی ٹھیک ہے اس کو زیرو کیا اور اس کو ٹو کیا ٹھیک ہے کچھ اس طرح میں اس کو کر لیتا ہوں ٹھیک ہے اس کے آؤٹ لائن میں ختم کر لیتا ہوں تھوڑا سا اور بڑھا لیتا ہوں اس کو تقریباً اتنا ٹھیک رہے گا اس کے بعد میں اس کو رائٹ کلک کر کے اس کے اندر پاور کلپ کیا ٹھیک ہے اور کلپ کرنے کے بعد اس کو میں تھوڑا سے نیچے اور اس کو میں ڈبل کلک کر لیتا ہوں اس کو تھوڑا سا اور کر لوں اور اس کو میں تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں ٹھیک ہے بڑھا لیتا ہوں تھوڑا سا بڑا ہو گیا تقریباً اتنا میں چھوٹا کر لیتا ہوں
इस तरह आ जाएगा, ठीक है। इसको हम इस तरह कुछ कलर देंगे, कलर कर लेता हूँ। ओके क्या उसके बाद इसकी आउटलाइन ख़त्म कर लेता हूँ मैं। आउटलाइन ख़त्म किया उसके बाद इसमें मैं एक पिक लेके आऊँगा कि मेरे पास डाउनलोड किया था। अच्छा जी, इसको मैं यहाँ पे ऐड करूँगा, ठीक है। इसको और क्लिप इसके अंदर ये चला जाए, ठीक है। इसको पेज डाउन, ठीक है, और इसको मैं एडजस्ट कर लेता हूँ इसमें। इस तरह इसके लिए यहाँ पे क्लिक कर दे और ट्रांसपेरेंसी टूल में जाइए, ठीक है। और इसको ठीक है कुछ इस तरह कर लें, इसको कुछ इस तरह आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं साहब की तस्वीर है जो कि कहाँ पे है। अच्छा जी, PSD ये पिक मेरे पास, इसको मैं छोटा कर लेता हूँ। इस पर राइट क्लिक करके इसके अंदर पावर क्लिप किया, और क्लिक करने के बाद इसको शिफ्ट पेज अप किया और इसको मैं यहाँ, ठीक है, कुछ इस तरह कर लें। इसको भी थोड़ा सा हम ट्रांसपेरेंसी के जरिए इसको भी ओके किया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अरबाब अमीर अयूब की तस्वीर है, अरबाब अमीर अच्छा जी, यहाँ पे हम कुछ शेप बनाएंगे कुछ इस तरह, ठीक है। शेप बनाने के बाद इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और इसको मैं कलर दे देता हूँ रेड। इसके आउटलाइन ख़त्म, और इसको भी थोड़ा सा
इस तरह कंट्रोल सी कंट्रोल वी किया को यहाँ पे कॉपी लिया। कॉपी लेने के बाद इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, ठीक है। इसको भी मैं इस साइड से कर लेता हूँ, और इसको मैं दे देता हूँ कुछ ये कलर। ठीक है, कुछ इस तरह आ जाएगा। यहाँ से मैं फ्री हैंड टूल लेता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके इसको मैं कन्वर्ट कर लेता हूँ। ठीक है, और इसको पे क्लिक करके यहाँ रख दें और कंट्रोल सी कंट्रोल वी कर दें और इसको कुछ इस तरह कर दें। उसके बाद यहाँ से हम जाएंगे ब्लेंड में और इसके साथ मिला देंगे, ये कुछ इस तरह आ जाएगा। ब्लेंड करने के बाद यहाँ से मैं इससे जिस तरह शेप आप बना सकते हैं, ठीक है, इसको सेलेक्ट करके इनको इनको हम जो है ना ग्रीन ही कर लेते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह करा रहा है। इसको ग्रुप कर दें, ग्रुप करने के बाद इसको हम थोड़ा सा छोटा करेंगे और इसको हम इसके अंदर पावर क्लिप कर लेता हूँ। इसको पेज अप किया, ये इसके अंदर ही चला जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, इसको भी पावर क्लिप कर लेता हूँ मैं, ठीक है, पावर क्लिप किया और अभी इसके साथ हम ये एडजस्ट करेंगे, थोड़ा सा बढ़ा लिया कुछ इस तरह किया, इसको भी हम थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, ठीक है। ठीक है, कुछ इस तरह आ जाएगा ये। अच्छा जी, उसके बाद यहाँ पे मैं अरबाब अमीर की तस्वीर है जो मेरे पास, मैं इसको यहाँ पे ऐड करूँगा। तो उसके बाद यहाँ पे अरबाब अमीर से आपकी तस्वीर लग गई, इसको मैं थोड़ा सा तरफ कर लेता हूँ, F11 कर लेता हूँ इसको मैं दो कलर ऐड कर लेता हूँ, एक ग्रीन और दूसरा रेड, ठीक है, इसको 02 कर लेता हूँ और इसको कुछ इस तरह कर, ओके ठीक है। उसके बाद हम जो है ना इसमें और क्या है, अच्छा जी यहाँ पे हम खैबर गेट लगाएंगे, इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ, इसको मैं अनग्रुप कर लेता हूँ। अनग्रुप करने के बाद इसको मैं कंट्रोल सी कंट्रोल वी किया और किया, ओके किया, कंट्रोल वी किया, इसको मैं यहाँ पे ऐड करूँगा, इसको ठीक है, इसको भी हम पावर क्लिप करते हैं, सॉरी पावर क्लिप किया, इसके अंदर ये चला गया, ओके। उसके बाद हम जो है ना इसमें क्या कर रहे हैं, अच्छा जी यहाँ पे मेट्रो, यहाँ पे मेरे पास कुछ पैसे हैं,
बिल्कुल मैं छोटा कर लेता हूँ तकरीबन, और भी छोटा कर लेता हूँ, ठीक है। और इसको भी मैं इसके अंदर ही पावर क्लिप कर लिया, इसको पेज शिफ्ट पेज अप किया। अच्छा जी, इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, कंट्रोल वी किया, छोटा कर लेता हूँ, इसके साइज के मुताबिक मैं रख लेता हूँ। अच्छा जी, अभी इसको हम इसको मैं बढ़ा लेता हूँ, ओके। उसके बाद यहाँ पे मैं जो है ना एक लोगो लगाऊंगा, जो कि हमारे पास ही ये लोगो है, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, इसको मैं यहाँ पे लगाऊंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक तस्वीर है, पहले सबसे पहले पावर क्लिप कर लेता हूँ मैं, पावर क्लिप करने के बाद इसको सेलेक्ट किया और पेज अप किया, इसके अंदर चले, ठीक है। जी इसको हम थोड़ा सा ओके किया, ओके करने के बाद में बाबा मेयर की जो तस्वीर है इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम बैट लगाएंगे, अच्छा जी। उसके बाद क्या रह गया, अच्छा अभी हम हमारी जो लिखाई है वो हम इसमें ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं मेरे पास
ऑलरेडी कुछ लिखाई की है या इसको हम कॉपी करेंगे कंट्रोल सी और इसको यहाँ पे रखेंगे, थोड़ा सा बढ़ा देंगे। अच्छा जी, उसके बाद यहाँ पे इंतखाबी निशान है, कंट्रोल सी कंट्रोल वी किया और इसको यहाँ पे लगा दें। ठीक है, और यहाँ बदले का निशान जो है इसको हम यहाँ पे इसको पेज थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और इसको यहाँ पे लगा लेता हूँ। इसको थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ और इसको यहाँ। ठीक है, उसके बाद क्या रह गया उम्मीदवार, इसको यहाँ पे ही लगा लें। ठीक है, इसको और इसको कॉपी कर लेता हूँ मैं, कंट्रोल सी कंट्रोल वी किया और इसको यहाँ पे लगा। अच्छा, इस लोगों को मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, तकरीबन इतना ठीक रहेगा। नीचे कर ले तो इसको भी बाकी को मैं इन चीजों को डिलीट कर लेता हूँ। ठीक है, डिलीट किया, यहाँ पे मैं कुछ कर ले तो कोई चीज तो नहीं, तो ये हमारा जो डिज़ाइन है ये तैयार हो गया। ठीक है, इस तरह आसानी आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। अच्छा, ये जो कलर है ये किस तरह आप बोलेंगे कि यार ये आपने नहीं बताया, तो इसका सिंपल सा तरीका है, आपने F11 दबाना है। F11 दबाने के बाद यहाँ से अपने कलर सेलेक्ट करने हैं, जो भी कलर आप लगाना चाहते। ठीक है, मैंने रेड और ग्रीन को लगाया हुआ है। यहाँ पे आपने ताला लगा होगा, इसको आप इस पर क्लिक करके इसको ज़ीरो कर दें। ठीक है, और इसको 7 कर दें। ठीक है, एक कुछ इस तरह आ जाएगा। ठीक है, ये और ये भी आपको पता ही है किस तरह लिखाई की जाती है। इसको आपने पहले कलर सेलेक्ट करना है, जो भी लिखाई को आप कलर देना चाहते, जिस तरह मैंने ये कलर दिया हुआ है। ठीक है, पेन टूल रिफ्लेक्स ब्लू, ठीक है, ये ब्लू कलर मैंने दिया हुआ है। और अपने फिर सिंपल सी F12 दबाना है। F12 दबाने के बाद यहाँ से वेद आपको बताएं कितना वेद आप लगाना चाहते हैं, यानी कि जो लिखाई का आउटलाइन है। ठीक है, यहाँ से आप उसको कलर सेलेक्ट कर लें, यानी वाइट देना चाहते हैं, ब्लैक, रेड, येलो, पेन या ब्लू, जो भी कलर आप देना चाहते हैं दे दें। उसके बाद यहाँ पे और यहाँ और इन यानी कि चारों को आपने सेलेक्ट करके और ओके कर देना। ठीक है, तो इस तरह आपकी कलर जो है ना ये आउटलाइन भी आप इस तरह देना चाह सकते दे सकते हैं। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल मैं इसको कंट्रोल ई कर लेता हूँ। कंट्रोल ई करने के बाद इसको मैं इन्हें 28 पे सेव कर लेता हूँ और ओके कर लेता हूँ। ओके करने के बाद इसको भी मैं ओके कर लेता हूँ और मैं अभी चेक कर लेता हूँ आपको, ये जो हमारा डिज़ाइन है ये तैयार हो गया। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड, और दूसरी बात ये, इसका CDR फाइल आपको डिस्क्रिप्शन के नीचे मिल जाएगा। ठीक है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके मुझसे अच्छा एक डिज़ाइन बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आपको ये ट्यूटोरियल ज़रूर पसंद है। अगर पसंद है तो मुझे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और मुझे दीजिए इजाज़त। लाइक शेयर सब्सक्राइब।